तेज रफ्तार गाड़ी वाला एक गाय के बछड़े को ठोकर मार देता है। तभी पीछे से बिल्ला आता है और गाय के बछड़े की मदद करता है और उसे अपने घर ले आता है। बिल्ला गाय के बछड़े के पैर में पट्टी बांधता है और उसे दवाई खिलाता है और उसे फिर नहलाता है और फिर बछड़े के साथ मैदान में खेलता है। बिल्ला उसे बहुत प्यार करता है। फिर बछड़ा अपने सभी साथियों को ट्रॉली में बैठाकर घर ले आता है और बिल्ला और बछड़ा सभी मिलकर पार्टी करते हैं। लाइक और सब्सक्राइब करें दोस्तों।